अरे मनीष भाई, क्या हो गया मनीष भाई, अभी भी लेटे हुए हो? क्या बताएं भैया, खांसी बहुत जोर पकड़े। चल तुझे डॉक्टर के पास ले चलता हूँ। चल भाई। अबे यहाँ कहाँ पहुँच गए बे? साला तुम तो मरे जा रहे हो। ये कैसे हो गया? चलो अरे खतरनाक लोग हैं। और अभी तो रुको।有人，有人。